नमस्कार। हड्डियों में चुभने वाली सर्दी कुछ इलाकों में शुरू हो चुकी हैं और कुछ इलाकों में शुरू होने वाली हैं। तो आज हम रसोई में उपलब्ध कुछ ऐसी सामग्रियों के विषय में जानेंगे, जो न केवल आपके शरीर को गर्म रखेंगी, साथ ही आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाएंगी। जैसे हल्दी, अदरक, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और जायफल। और अंत में जायफल का एक रामबाण उपाय सर्दी और ज़ुकाम के लिए। इसके लिए आपको जायफल को पीस लेना है और रात में 1 कप गर्म दूध में 1 चुटकी जायफल मिला के पीना है। ऐसा करने से सर्दी और ज़ुकाम आपसे दूर रहेगा। धन्यवाद।